जैसे अलाइनमेंट अगर मैं चेक कर रहा हूँ कि ये पैर शॉर्ट है आपका राइट वाला और ये लॉन्ग है। ओके ठीक है, बॉडी ढीली रखें, गहरी सांस, रिलैक्स नहीं है, हाथों को पीछे करने। स्ट्रेस्ड है ना थोड़ा सा, कील पड़ना हो जाए कुछ। गहरी सांस, तरफ करवट, सीधे इधर है, सभी पीछे है। मैं मालिश मुझे का हाथ से करके टू से करेगा थोड़ा के हाथ से चलेगा। आओ